Hello everyone, welcome to this new and brand new episode from Parijay Genius. I am Parul Agarwal. I'm a chartered accountant by profession and of course a plant lover, a sustainable liver, and I believe to live my life in a sustainable way. We have conceived Parijay Genius and myself as associated to host this series of webinars which are based on sustainable living. We will invite few speakers on various topics which will be covered through weeks, and these webinars, this series would be hosted on Zoom and Facebook Live. It will be done on Thursday evening at 6 p.m. on second and third Thursday of every month. There would be various topics which would be covered on this. Parijay Genius is a vision which was conceived by Mrs. Ekta Bansal, and she has committed her life to this green initiative. She founded this Parijay Genius in 2017, and since then she is working on and on. She has hosted many other webinars in other series like Gift a Plant, Greener, Happier Tomorrow. Every corner needs a plant. This is the best thing she is doing towards today life. So, today I will invite Mrs. Aparna Roy to be our speaker of the day. She would be speaking on the very crucial topic of bioenzymes. Mrs. Aparna Roy is a psychotherapist and a counselor. She's a yoga teacher by profession. She has taught yoga for the past 25 years. She is living her life in a completely sustainable way. And as she says, she hasn't bought any chemical thing from market since past 15 years. Aparna ji, I would really request you to introduce yourself so that it would be a better Thank you very much, Parul, and I'm honored to be with you all today, and that too covering a very important subject. And thank you, Ekta, and all the people who have joined today to make the difference, because it is not only me or Parul or Ekta, but this is all of us. And I feel that women always have come forward to save the world, because she is also a mother and we have to look after our mother nature. So I'll speak about few things now, and then I'll teach how to make bioenzyme from the scratch. And if you have any questions, you can leave it in the end. I mean, you can ask me and the end of the session. So, I'm Aparna Roy, and as Parul has told, that I am a counselor, and many people from many places come to me for this. And as a yoga teacher and as a senior diplomat's wife, my husband had been ambassador, and so we have been to many countries. And I have learned many good things from them. And in Africa, I want to tell you something, that they cannot afford chemical fertilizer, and they depend only on natural rain and the soil. And you won't believe, years after years, they produce very good yield from the same field without the use of chemical fertilizer. So it is a boon for them. When they cannot afford chemical fertilizer, give us good yield, but after some time, the obvious results are not good. Can you hear me, please? Yes, ma'am. Yeah. So that is the thing, you know. So today I just want to share two things, like the cuttings I'm keeping. For, see, this one, though I think you cannot, the lady is holding a dog and fire is everywhere around her. And this is news every,
because of the climate change, there is, you can see the forest fire, 5 lakh acres of land is burned in California alone. Then there is forest fire in Greece, everywhere. Siberia, where there were only ice and ice, now it is also burning. So you can see, and yesterday in TOI, Times of India, green on your own. So government is also now moving. And before that, we have moved a bit. And that is for last 15, 20 years, I haven't purchased, you know, Coca-Cola or any such fizzy drinks. I make my own drinks and they are so good and so healthy. So I'm saving earth from throwing all these plastic bottles, which is non-biodegradable. So we are covering a very important aspect of our life, that is how to be, you know, eco-friendly and sustainable lifestyle. And just I want to define, and everybody knows what is sustainable living, but this is a small step which, you know, we can change our habits, our choices, and individual as well as societal, and that can counteract the global warming and thus the flood, landslide. Recently you can hear in news and in newspaper the drought. Everything can be checked if we move little bit. One small step by us can make profound change in the world. And India can show, because we have a huge population, if we change our habits, we can change the world. And people can, from the other places, can learn from us. So as you can see, in this, very well said. Yes, please tell me. As we are launching this sustainable series from you only, I would like to elaborate this concept of sustainable living first, which you have already done a bit, but still in a layman's language, what do you mean by sustainable living? This is sustainable living. It can be achieved by making positive change, positive choice, you know, in our daily life. And that is which can counteract. We have to see that will counteract the damage has been done to the nature, environment and the climate change. Like, suppose we are throwing plastics. We buy every day in our house, suppose we are buying the chemicals. Everything is chemical, like our shampoo, like our floor cleaner, like glass cleaner, and the heartbeat. I'll tell you, there are ads by movie stars about the red heartbeat. Bathroom mein red heartbeat ye kije. This red heartbeat is so dangerous that someone gifted a set of things and I used, and the whole wall is burned, you know, the marble. It is damaged. So I am using this bioenzyme for quite some time, but we can make many such differences, many changes in our life. First thing, I use cloth bag. Second thing, I don't use tissues, but I always carry a handkerchief in my purse, because when we are using too many tissues, you know. Tissues. I have seen ladies, they're wiping kitchen, tiles and all with tissues. I mean, the kitchen napkins. Yeah. And what do you call that? Kitchen paper, which is not cloth or anything. But if we, you know, like our old bed sheet or maybe towel, we can cut and use them. So not to throw things, reuse and recycle.
That is one of the best things. Next, I'll tell you that my phone, people say, Aparna ji, why you are using 4-5 years old phone? Now this have come. I'm not throwing, because we are dumping all these things in our sea. And you'll see that number of cases of cancer and other diseases, fatal diseases, have increased recently, especially cancer. Why? Because all these chemicals are going to the water bodies, our lake, our sea and rivers, and the ocean ultimately. You have seen in the newspaper that there is huge space in the ocean where all these things are floating, you know. And there was a case when I was in New Zealand, and the straws. So I tell the people, you know, that coconut nariyal wala, please don't use straws. And I have gone to the market and kept everywhere one cloth bag and written that, please, in my area, of course, but all of you can do this. Together we can make the difference. So the straw, it goes inside the nostrils of the mammals, the aquatic animals like tortoise, and it's or the big animals also, and it is such a painful death, you know. So we can again make the difference. Don't use straws, don't use so many, you know, toothbrush. Now the toothbrush in what do you call, the bamboo toothbrush has come. You won't believe, I go to the park and I have kept this neem tree in my house, and I cut small pieces, and one time I use the neem, one time I'm using and that too all local. So I have seen, I have sent a post, Make in India, which Modi is telling us now, but I have been doing it for last maybe 20 years. So my soaps, like Margo, my shampoo, now I shampoo today. This is from Rita, and today I just take it, and I want to show you how you can make beautiful and shiny for your shiny hair shampoo at home. And these are all hassle free. So bioenzyme, it is economic. It is you know, non toxic. So you can really shift your choice and for this sustainable living. So is it okay, Ekta or Farooq? Very well elaborated on this concept of sustainable living, Aparna ji. Now moving further, you have chosen to be into making into bioenzymes. Firstly, I would like to know, how did this idea came to you? I mean, there is something as a start. How did you plan to or conceive this idea that you will follow this path? What did appeal you that you want to do it? Because obviously this takes time and an effort also. See, my Kurawala, suppose, he tells me, sometimes he knocks my door and say, where is your Kura? So when I see that Kurawala in that 1 o'clock or sometime like that, you know, late in the afternoon, carrying the heavy cycle and carrying this, all this rubbish, I was feeling for a long time that how to save these people also. It is not only me, but until and unless I'm a follower of Swami Vivekananda, and from my childhood, I'm a follower of him and all these great people. His principle is that, until unless you make difference in their life, your life won't change. And that idea was in my mind from the childhood, that I should not give loads of kura, loads of non-biodegradable things to them, and they will throw somewhere, and in turn they suffer, you know, many of them die very young. So I thought that my mother, another thing, your question, my mother was also an environmentalist. She never took plastics, you know, when plastics came in maybe 30 years
40 years ago. So she will go and carry her bag. And there was a plastic bag, you know, that big one, and came back, and she will carry everything and wash and then keep. So that was also, she was also my teacher. She's not there now. Definitely. Now, another thing I just want to show, suppose you collect your things, you know, every day you are using shampoo, heartbeat, and then fertilizer for your plants. So when you are, they are so costly. And besides cost, the main thing is that all these things going to the water bodies. So we have to save. And in New Zealand, my landlady, she purchased very expensive, you know, detergents, and they are eco-friendly. And she told Aparna, I cannot afford, but I buy because I want our sea to be clean, to be pure. And yeah, we want all New Zealanders, Kiwis, we want people to come and have a good time in New Zealand. And see an ordinary person and telling all these things, such a great philosophy that I want to keep my water bodies clean, and I want people from all over the world to come and enjoy the serenity and the beauty of New Zealand. And that's why if you see, New Zealand is so beautiful because each of them. So I want my people also in India that we can set an example so that the whole world can follow us. Oh, Indian women, you know, they are doing this, women are doing this, that. And so this is a very strong point which motivated me to go to this, you know, chemical-free life. That's very nice. That's very yes. Nice. So Aparnaji, so, now moving forward, what is bioenzyme? Okay, bioenzyme is done by fermentation. Fermentation of our waste. As I told you, that 65% to 70% of our waste, you know, garbage, this 65% consists of weight garbage. So when this is going to the landfills are overloaded. So next time I'll speak about that. That is, fire is there. If you have seen the fumes, when I go to go to university through Gajipur, it was hell, you know. So yeah, I think that 40 years ago that we have to change. And then when I came to know about bioenzyme and all, I feel that this is by fermentation and non-pathogenic bacteria. That is good bacteria. These bacteria, they eat the stains, they eat the waste and make bioenzyme, which is hassle-free, non-toxic, very good for your hands and for your body. And the three kinds of pollution, that is the soil pollution, water pollution, and the air pollution, we can save Earth from all these pollutions, three pollutions, by using this kind of things. Like that, if you throw this in the water, rather it will be very good because after using it, when it goes to the water bodies, it will kill bad germs, bad bacteria there also. And you can use that for your overhead tank, and the uses are many, you know. So is it okay? What have I answered your question? Yes, ma'am. Yes, definitely. Let's move forward. Now we know what is bioenzyme, and we also know what are the benefits of it. I mean, we can replace all chemicals with it. We can replace our shampoo. We can replace our fertilizers, and we can replace our Harpic and Lysols. The multiple benefits are obvious. Now, what is the process? I mean, how do we start with it?
what are the main constituents of this process? Like as you said, we use the waste, kitchen waste and all. And yes. It is through fermentation. So what are the basic ingredients we require for this? Okay. So I'm sure all of you understood that fermentation, that's why you use good, you know, and that good, there are many do's and don'ts which will come up and you can ask. Good jo white wala hota hai, white wala jo, that is soda, say usko saaf karte hain. We don't use that. We use that kala wala, you know, that pure good. Because when you use that soda wala, then the good germs, good bacteria, that non-pathogenic, they die. So we use, and I'm sure you will get it. So ordinary good is also okay, but try to find out the normal good quality good, okay? So again, I'm just repeating that this is done by fermentation. And for fermentation, we need like good. And then I just want to show you that okay, now see, when I worship every day, and the flower from yesterday I have kept, you know. So by flower you can make beautiful, very good bioenzymes. And see, this my husband purchased for me for today's this thing. So ganda is again very good for skin, very good. Can anybody tell me there is a special property of this marigold? What's that? The seeds, I think it's a mosquito repellent as well. It purifies the air also. Yes, and then non-inflammatory, like see the dog bite. There was a dog bite and all these wounds. On 25th, a dog bit me. So these wounds, I just used the leaf of ganda, because I'm a doctor in naturopathy also. So gande ka jo patta hai, and then neem, this is from my own plant, own tree. So I just हम बेंगोली में इसको सिल बट्टा बोलते हैं, उसको थोड़ा सा ऐसा किया और आई पुट इन माय ओन एंड आफ्टर वॉशिंग एंड दैट हेल्प मी. देयर वाज टीथ, यू नो, दैट बाइट वाज देयर एंड इट वाज द ब्लड वाज ओजिंग एंड नाउ विद इन 3-4 डेज इट वाज ओके. सो आई डिड नॉट यूज डेटॉल एंड ऑल, मार्गो सोप एंड देन दिस गेंदा, दिस लीफ एज वेल एज द लीव्स, ग्रीन लीव्स आल्सो. Okay, so remember, this is very useful. Okay, so let me now show you. See, this from gulab rose, I make gulab jal, and I spray every day after my bath, because this is very good toner and keeps the skin very glowy. And yes. Suppose this one is floor cleaner, and then kitchen cleaner. This I spray plant. So these have to be in different concentration, which I'll tell you. So I just spray on my plants and the flowers, and the I bring one nibu from my plant now. So I don't have any land. It is first floor, so small veranda both side. And see, this I spray as well as I keep I pour on the roots. So in two ways you can use bioenzyme. And now I'll just show you. See, this is my weighing machine. Okay. I have kept fresh. You should not use rotten fruits, but fresh peels of Musambi. Okay. Now, these are peels. These are peels. Now you have to. The ratio is, please write down. It is 1:3:10. So 1 is
जैगरी, हाँ जी गुड। तो ये 100 ग्राम मैं नाप के रखा टू सेव द टाइम। ये मेरा वे है, वेइंग मशीन। अगर वेइंग मशीन नहीं है तो आप एक ऐसा कटोरी ले सकते हैं, अच्छा सा, इससे थोड़ा बड़ा, तो उसमें आप इसको टुकड़ा करके, जैसा एक कटोरी अगर ये लिया गुड़ लिया तो तीन कटोरी आप पिल्स लेंगे, उसमें फूल मिलाइए, क्योंकि फूल मिलाने से ये और खुशबूदार और बहुत सुंदर इसका टेक्सचर भी बनता है। एंड द एरोमा इज सो गुड। सो थ्री ये और देन टेन टेन दैट इज टेन कटोरी ऑफ वाटर, वन कटोरी ऑफ गुड, थ्री कटोरीज ऑफ डिफरेंट पील्स, एंड देन अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट यू हैव टू यूज दिस पील्स ऑफ योर नींबू। नींबू और गुड फर्मेंटेशन में बहुत बहुत हेल्प होता है, करते हैं। इट विल एनहांस द प्रोसेस एक्चुअली। यस, दिस इज द यू नो प्रोसेस ऑफ एंजाइम। सो आई एड दिस एंड नाउ ये देखिए 250 है, तो ये हम फूल डालेंगे अभी, इसमें थोड़ा फूल डालेंगे। मैं गुलाब को अलग रखती हूँ गेंदा। अच्छा नाउ यू सी आई हैव kept some lemon grass. Lemon grass जब आप टॉयलेट की जो किचन का, आई डोंट यूज पूजा का फूल इन टॉयलेट, सो आई हैव डिफरेंट बॉटल्स वेयर पील्स ऑफ पाइनएपल, दिस ऑल्सो यू कैन नोट डाउन। पाइनएपल का जो पील है एंड देन ऑरेंज एंड मौसम्बी, दे आर वेरी स्ट्रॉन्ग, दे आर वेरी स्ट्रॉन्ग, सो आई यूज देम फॉर द टॉयलेट क्लीनर। दो तीन मैंने ये बना के रखा ऐसा, इसको आज ही खाली किया, ऐसा मेरा चार है। तो हम इसमें लेमन ग्रास भी मिला देते हैं, क्योंकि जहां ये डालेंगे, जहां इसको स्प्रे करेंगे लाइक फ्लोर एंड किचन में, देयर ओनली एनी क्रोच, आप क्रोच मारने के लिए मेरे जो यहाँ ग्रुप है ग्रेटर कलश में, एवरीडे दे राइट कि क्या, एंड दे ऑल टॉक अबाउट ऑल दिस केमिकल्स। आप देखेंगे वो बोलता काला हीट, नहीं चाहिए काला हीट, क्योंकि काला हीट का जो फ्यूम्स है दैट इज डेंजरस फॉर प्रेग्नेंट लेडीज एंड किड्स एंड ओल्ड पीपल। वी कैन स्टिल स्टैंड बट वेरी ओल्ड पीपल एंड किड्स कैन नॉट, दे गेट व्हाट, एस्थमा। एंड देन यस, सो अनदर थिंग यू नो, इन माय आई डोंट हैव अ बाथटब, बट I put this gulab and all the good flowers, this little bit in my bucket. After taking the shower in my mug, I put this. And last rinse, I take with this flowery. This is from flowers only. So only flowers. Only flowers. Okay. Achha, ye se bhi aisa gulab se banaya hua hai. Thoda nimbu ka chilka, gulab. Theek hai? To ye aap zarur kare, kyunki हमारे जो वेदर अभी इतना हार्श हो गया है, और व्हेन यू यूज दिस काइंड ऑफ थिंग्स यू डोंट ऑलवेज हैव टू यूज सनब्लॉक्स। सनब्लॉक से मैं कैसा बचती हूँ, मैं सुबह थोड़ा सा नारियल तेल लगाती हूँ, फिर नहाती हूँ, और फिर आई डोंट यूज मच ऑफ केमिकल्स यू नो दैट ये क्रीम वो क्रीम, नो। एंड देन आई स्प्रे दिस आफ्टर टेकिंग बाथ। नाउ I come to this one first. So see how you have to do. हम इस बॉटल को, as I told, it is hassle free. आपको ये बहुत मजा आएगा, सब मिल के बनाइए। और मैं बहुत ज्यादा बनाती हूँ, और बना के थोड़ा से पार्क में भी जो यंग प्लांट है उसमें भी डाल के आती हूँ। तो ये देखिए ये गुड़ को, ये 100 ग्राम गुड़ है, मैं आपको नाप के दिखाती हूँ। इसको 300 बना लू पहला, ये इसको 300 बना ले। So the point to be noted is one part is good and three parts is the peels of various fruits and flowers of course, and 10 parts of water. They have to be combined and put in a jar. नहीं, आप डायरेक्ट जार में डालिए। कुछ लोग मुझे अभी पूछने आए थे, वो लोग क्या किया, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसने क्या किया, ऐसा कुछ लिया, ठीक है, ये 1 लीटर पानी है,
सो उन्होंने पहला इससे घोला, इसको डाला, फिर घोल के कुछ टाइम रख दिया. द फर्मेंटेशन स्टार्टेड एंड देन इट इज ओपन, सो द प्रोसेस स्लोड डाउन एंड इट इज नॉट अ गुड प्रैक्टिस. तो आप शुरू में ही ऐसा खुला में मत छोड़ेंगे, आप पहला ही बोतल में डालेंगे. ये देखो मैं दूध डाल दिया, ये 100 ग्राम स्कोर है, ठीक है. ये बहुत छोटा टुकड़ा करने का जरूरत नहीं है, इट विल ये अ जनरल क्रश वुड बी फाइन. सॉरी, अ जनरल क्रश ऑफ द जैगरी वुड बी फाइन ना. हाँ जी, हाँ जी. ये देखिए ये बहुत सफेद भी नहीं है, बहुत काला भी नहीं है, बट दिस पर्टिकुलर शॉप आटा वाला चक्की दे ब्रिंग गुड स्टफ. तो ये ले लिया, ये देखिए अगर मेरी फ्रेंड जैसा इसमें घोल घोल के इसमें डालती है, दैट बिकम्स लिटिल टीडियस वर्क, यू नो. सो आप इसमें डालेंगे, रिमेम्बर डोंट यूज, आप पॉइंट नोट करें, डोंट यूज ग्लास बॉटल. एंड दिस इज 5 लीटर, दिस इज 5 लीटर, बट आई एम फिलिंग ओनली हाफ ऑफ, 1/3 ऑफ इट, बिकॉज द गैस फर्मेंटेशन में आप जानते हैं गैस फॉर्म होता है, तो उसके लिए हमें इनफ स्पेस रखना है, तो इसलिए हमने बड़ा ये लिया है. आप देखिए कि जैसा ये छिका मैंने इसको थोड़ा से, आप थोड़ा थोड़ा करके रखिए, मैं 1 फुट ये ऐसा आप सब डाल देंगे, ठीक है, ये डाल देंगे. नाउ आई विल डू ओनली फ्यू, ये डाल दिया ऐसा, तो इसको आपको छोटा काटना है, ये डाल दिया. इसके ऊपर मैं कोई बात नहीं, इसको पूरा ही काट दूंगा. आप क्या करेंगे इसका साथ, ये देखिए मैं, ये क्या है, ये है आपका अनार. अभी खूब अनार आया है, इस बीच में मैं, मेरा ख्याल में एकता से भी कल उस दिन बात किया था कि व्हाट आई डू, आई सॉ इन माय पार्क दैट जामुन, यू नो, फॉलिंग एंड so many jamun and wo phat gaya, so I took them and mixed with gur, make very good bioenzyme and then I distributed that aap isko, the person who is looking after the park, I gave to her and then some other people, so that it can be more people should do. I alone cannot do the part as well as my home. Suppose you see this lemon, sorry, you have to put some peels of lemon and the gur, is helps to process, you know, precisely. Aparna ji, precisely how much lemon? Do teen lemon ka peels daliye, kyunki ye jo अभी आम, आपको आम का छिलका डाल सकते हैं, दैट इज ऑल्सो वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग एंड वेरी गुड फॉर आपका फ्लोर क्लीनर. उसका जो खुशबू है, दैट खुशबू विथ फ्लावर, सी आई हैव फिनिश्ड. ओके, ये 300 ग्राम गुड डाला, 300 ग्राम ये डालना है, ठीक है. वी हैव टू यूज प्लास्टिक बॉटल ओनली, नॉट ग्लास बॉटल्स. हाँ, क्योंकि जो गैस होगा उस, वो गैस जार, जो ग्लास जार है वो टूट जाता है कभी कभी, फट जाएगा. गैस से कैन एक्सप्लोड. यस, इट कैन एक्सप्लोड. अच्छा, नाउ यू कैन, यू हैव टू कीप द लिड क्लोज ना. यही अभी यही कर रही हूँ. देखिए इमीडिएटली ये सब जब डाला, आप इमीडिएटली इसके ऊपर आप एक लीटर पानी, आप देखा 1 लीटर पानी मैंने डाला. ये किया, एक इम्पोर्टेंट चीज कभी भूलना नहीं है, इसको ऐसा ऐसा हिलाएंगे. नेक्स्ट 7 डेज आई ओपन इट, ओपन द लीड इन द मॉर्निंग. कभी आपको याद आता है, मॉर्निंग हो दोपहर हो, यू हैव टू ओपन एंड देन टाइटली एवरी डे, वंस एवरी डे, 5-6 डेज पहला, ठीक है. Okay. Because that time lot of gas is produced, this bottle can break, this can also
बट इट इज नॉट डेंजरस. प्लास्टिक का जो बॉटल है ये देखिए यहाँ गैस एक दिन नहीं, ये क्या था, ये सब थोड़ा टेढ़ा हो गया. तो यू हैव टू ओपन, थोड़ा फेस अलग ही रखे और फिर इसको टाइट सिक्योर इट प्रॉपरली. Where do we have to store it, Aparna ji? In मतलब near some sunlight or in a darker shade place? Very good question. Not sunlight, but आप बरांडा में एक जगह जहाँ छावा है, अगर गर्म इसको लगता है तो जो बैक्टीरिया, गुड बैक्टीरिया है, वो मर जाएगा. ठीक है, तो आप एक इम्पोर्टेंट पॉइंट फिट आउट करें आप कि आप 3 महीना 90 days लगता है. पर इसमें आप ईस्ट ईस्ट इस इतना थोड़ा सा ड्राई ईस्ट डाल देंगे, ऐसा इतना थोड़ा सा ड्राई ईस्ट डाल देंगे इसमें, तो ये 1 महीना में तैयार हो जाएगा. टू एक्टिवेट द प्रोसेस बेसिकली, यस, कैटलिस्ट. इट विल बी लाइक वी इन केमिस्ट्री वी यूज्ड टू स्टडी कैटलिस्ट, सो दैट एक्ट्स एज कैटलिस्ट. पर मैं क्या करती हूँ, ये देखिए इसमें ना अभी मैं क्या करूंगी, ये जो पुराना जो बन गया है, ये मैंने ज्यादा बनाया था, ये 600 ग्राम फ्लावर एंड पील्स, 200 ग्राम. ये देखिए, ये देखिए, दिखाई दे रहा है, ये डबल. हाँ, ये 5 लीटर के है ना, पेनक स्पेस है. यीस्ट का जो ये है ना, इससे मैं थोड़ा लेके इसमें डाल दूंगी. So instead of 90 days, it will be done in 60 days. 60 days. हाँ, मैं इसमें से अभी डालूंगी. पर ये अभी रेडी नहीं है. रेडी होने का क्या साइन है? रेडी होने का साइन है कि ये जो जितना है ना अभी तैर रहा है ना, ये तैर रहा है, ये सब सेटल होके नीचे आ जाएगा. सेटल हो जाएगा नीचे. हाँ, सेटल हो जाएगा. तो ये क्वेश्चन मुझे जैसा लायनेस क्लब का सब मेरे जो फ्रेंड्स ग्रुप, एंड यू डोंट बिलीव व्हाट आई डिड. I said ki all of you put some money after jo donation, and that donation immediately I gave to Ram Mandir jo bana hai usme, and then to the blind school. Usi samay unka hath mein Lioness Club ko de diya ki now you put it in the. So two people can also do that. Chota sa 10 rupiya bhi koi de, and then you can donate or use that for something, you know, like part mein kuch khareed diya kuch ye. So this is something very very useful for our life. But next jo definitely aata hai, now that we have poured water also, we have closed the lid, now we'll place it somewhere safely. Chhawa mein rakhna hai, chhawa mein rakhna hai, roz isko 6-7 din khulna hai aur फिर नेक्स्ट प्रोसेस विल टेक अराउंड 90 डेज एंड एवरीथिंग वुड बी मतलब द साइन ऑफ बीइंग रेडी इज द एवरीथिंग वुड बी सेटल डाउन. यस, बट आई वोंट गिव फॉर 90 डेज बिकॉज़ आई विल यूज दिस एंड ऑल ऑफ यू कैन आस्क समवन. मेरा घर का सामने जो है वो आके मुझसे ले जा सकते हैं और कैन यूज लिटिल बिट ऑफ ड्राई ईस्ट. दैट इज ऑल्सो वेरी गुड प्रोसेस. थोड़ा सा ड्राई ईस्ट डाल दीजिए और देखिए ये ऐसा हिलाएंगे. एंड पीपल टेल मी कि मैं मेज को ऊपर छोड़ दिया एंड ऑल. नहीं, दिस इज अ वेरी गुड पास टाइम, दिस इज अ वेरी गुड हॉबी. तो हम पियानो बजा सकते हैं, तो ये भी कर सकते हैं. दैट इज माय आइडिया. एंड मेरा ख्याल में आप सब मानते होंगे कि ये भी एक बहुत सुंदर हॉबी है. हम सब चीज मेज को पढ़ो, सबका घर जाके देखा वो आधा खड़ा होके पड़ा है. क्या हुआ इसमें अभी ना व्हाइट व्हाइट फ्रॉथ जैसा आ जाता है. ठीक है, प्लीज अगेन नोट डाउन केयरफुली. अगर आपका गुड़ का क्वांटिटी और ये कम हो गया, किसी चीज का कमी हो गया कि नींबू का, आप थोड़ा गुड़ और नींबू का छिलका, अगर व्हाइट ऐसा फंगस जैसा, फंगस नहीं है वो, ऐसा कुछ लगता है, तो आप इसके अंदर थोड़ा सा गुड़ और एक नींबू का छिलका और डाल सकते हैं. ठीक है, इसमें अभी आप डेट लिखेंगे. ये देखिए मैं पेन रखा, आज क्या तारीख है, 12. तो मैं इसके ऊपर 12/8 लिख दिया, क्योंकि अगर मैं इसमें ये एंजाइम थोड़ा से डालती हूँ, 50 ml इज एनफ, तो मैं डालती हूँ, तो ये मेरा 2 महीना बाद होगा.
और अगर इसको ऐसे ही छोड़ेंगे तो ये कब होगा, 3 महीना बाद, ठीक है। तो 12-8 मैंने लिख के रखा, पर एक चीज आप और कर सकते हैं, सोचिए कि आप चाहते हैं कि इसको इतना नहीं थोड़ा और ज्यादा करें, तो 12-8 का बदल में अभी डेट मत लिखिए, इसमें कल भी डालिए, अपना बना के इसके अंदर डाल दीजिए, कल भी परसों भी डालिए, और डालने का बाद जब इतना हो जाएगा तब आप इसमें डेट लिखिए, परसों का डेट जाए, दैट विल बी 14। The bottle should be kept half, मतलब half fill रहना चाहिए bottle, या 75% तक bottle fill हो सकती है? हाँ, 70% minimum आपको छोड़ना है, okay, 70% भर सकते हैं। तो मैं क्या करती हूँ, अभी इसको कल भी भरूंगी, कल का जो फ्रूट आएगा वो करूंगी, और नेक्स्ट जो है ये देखिए, ये जो मेरा 2 महीना पहले का जो था, ये नहीं, ये 1 महीना हुआ, 2 महीना पहले का जो है ना, उसको मैं सारे प्लांट्स में थोड़ा थोड़ा डाल के सब में डालूंगी, नीचे भी डालूंगी। नाउ रेशियो क्या है, इसको ऐसा ही आप प्लांट में डालेंगे प्लांट मर जाएगा, ये बहुत कॉन्सेंट्रेटेड होगा, ठीक है। तो नोट डाउन प्लीज, ये जो आप अभी बना जो है उसको वन कटोरी, अगर ये है एक कटोरी ये डालेंगे तो 50 कटोरी आपको पानी डालना है, माने एक बकेट में एक कटोरी ये जाएगा, इतना बड़ा बकेट। That's huge. We can consume it, फिर तो हम इसे बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं, क्योंकि अगर इतनी कम क्वांटिटी यूज होगी। मेरा इस कमरे में मैंने जो कॉन्सेंट्रेटेड है ये डाल दिया था, और लड़की को बोला कि मैं डाल देती, उसको हेल्प करती, और बाकेट में डरना डाल के डायरेक्ट डाला था, और उस जगह इस कमरा में भी दाग आ गया हल्का सा, इट्स सो पावरफुल। अच्छा आप क्या करेंगे, जैसा मेरा सामने अभी सिंक नहीं है, मैं नहीं तो आपको दिखाती कि इसको डाल के मैं सिंक को साफ करूंगी, इतना सुंदर चमक, और जो हम डिटर्जेंट वगैरह से करेंगे उसमें सिंक का कलर उस दिन बाद खराब हो जाता है, ठीक है, हम लोग बदलते हैं फिर, बट दिस विल इंपैक्ट, और इतना मेरा किचन में सुबह खुशबू आ जाता है। ओके, सो दिस काइंड ऑफ थिंग आल्सो आई कीप इन किचन, मैं ऐसा इसको स्प्रे करके दोपहर में जब खुद करती हूँ, मैं इसको नैपकिन से ऐसा स्प्रे करके करती हूँ, एंड स्पार्कल्स, एंड देयर इज नो टचउड, देयर इज नो कॉकरोच एंड नो इंसेक्ट। सो नाउ ये जो टॉयलेट में जो करेंगे 1:20 करेंगे कि 1:10 करेंगे, टॉयलेट में 1:10 करेंगे, ठीक है, पर टॉयलेट में थोड़ा ही जरूरत पड़ेगा, ऐसी बोतल में भर के रखती हूँ, तो टॉयलेट का चीज मैं यहाँ नहीं लाना चाहती हूँ, सो आई हैवन ब्रॉट। तो ऐसा करके ये देखिए, ऐसा करके मैं डाल देती हूँ और फिर ब्रश कर देती हूँ। अगेन माई प्रिंसिपल इज आई वोंट अलाउ एनीबडी टू डू माई टॉयलेट, यू नो। इससे हम अपने फ्लोर भी लाइजोल की जगह हम इसको यूज कर सकते हैं, द सेम एंजाइम कैन बी यूज्ड, या हम कुछ अलग प्रोसेस से बनाते हैं? यस, अगेन अ वेरी गुड क्वेश्चन। देखिए हम आपको अभी बताया कि ये जो पाइनएप्पल है, पाइनएप्पल और ये साइट्रस फ्रूट को मैं एक अलग से बनाती हूँ जिसमें फूल नहीं है, उसको मैं टॉयलेट में यूज करती हूँ, ठीक है। आपने बताया कि 7 डेज तक हमें बॉटल रोज खोलनी है और फिर उसके बाद बंद कर देनी है, उसके बाद हमें नहीं खोलना है उसे 3 महीने तक? नहीं, आप बीच बीच में खोलेंगे, क्योंकि प्रोसेस चलता रहेगा ना, तो रोज खोलने का जरूरत नहीं है, 3-4 दिन बाद खोल लिया, प्रोसेस इसका स्मेल कैसा हो रहा है वो देख लिया, ठीक है। आप इसको 3 महीना तक अनटच नहीं रखेंगे, बीच बीच में खोलेंगे, क्योंकि फर्मेंटेशन थोड़ा है, इसलिए तो 3 महीना लग रहा है ना, तो गैस फॉर्म होगा पर थोड़ा थोड़ा। अच्छा ये देखिए, इसमें अपना झाग है, देखिए, कैन यू सी द फ्रॉथ? यस यस। तो हाँ, इसमें मैंने कुछ शैम्पू ये कुछ नहीं डाला है, फिर भी ये आ रहा है। अच्छा नेक्स्ट जो है, एक चीज प्लांट पे जब डालेंगे 1:50, टॉयलेट में जब डालेंगे 1:10, ठीक है। हाँ जी,
और क्वेश्चन पूछिए और है जो फ्लोर में किचन स्लैब में 1:20 ओके टेन 1:20 और प्लांट में भी 1:50 और फ्लोर में भी ऐसा ही फ्लोर में भी इतना बड़ा इतना बकेट में आप इतना ही थोड़ा डालेंगे इतना इतना कटोरी भर भी नहीं डालना है जस्ट हाफ ऑफ इट इज एनफ अच्छा इसके बाद मैं आती हूँ शैम्पू Exactly. अगर इवन आई वॉज कमिंग टू टच दैट पॉइंट कि आप इसमें इसी में रीठा ऐड करते हैं शैम्पू बनाने के लिए नहीं नहीं जस्ट मैं बताती हूँ आप जब कलेक्ट करेंगे आपका घर में जितना बॉटल है आज कलेक्ट करिए और अगर आप बायोएंजाइम बना के अगला महीना से यूज करते हैं विद द हेल्प ऑफ सपोज ईस्ट तो आप देखेंगे ईच वन ये 148 का है वो 150 का है ऐसा यू आर सेविंग यू नो सो मच ऑफ मनी इट इज सो इकोनॉमिकल और आप क्या 100 ग्राम से बूढ़ी दे रहे हैं ना इज इट क्लियर और सबसे बड़ी बात मेरा लिए जो है और आप जैसा एनवायरमेंटलिस्ट का लिए है कि आई एम नॉट थ्रोइंग एनीथिंग इसी में बार बार करेंगे आई एम नॉट थ्रोइंग बट व्हेन आई सी द कूड़ा वाला हिज बैग्स आर फुल ऑफ प्लास्टिक बॉटल्स कोका कोला दिस एंड हार्पिक मेरा कुछ नहीं कहा जाता है सेट बाथरूम थोड़ा से मेडिसिन का जो पैकेट है वो Nothing else. अच्छा, फिर मैं आती हूँ. So great to hear. Yes, आप मैं जो शैम्पू बनाती हूँ वो ऐसा है ये है शिकाकाई है आमला थोड़ा खत्म हो गया है ये है रीठा और ये है मेथी ये है नीम तो मैं क्या करती हूँ ये आमला को ना पहला ही मैं हथौड़े से ये करके इसका निकाल लेती हूँ नेक्स्ट इसको हम पानी में रात को गरम पानी में भिगो देती हूँ ओके बिकॉज इट्स कमिंग फ्रॉम ट्री एंड हैंडलिंग होता है तो प्लीज जो भी वजह से आता है आप उसको धो लीजिए इसको मैं डालूंगी अभी गरम पानी में इतना बड़ा भगोना इससे थोड़ा भगोना फिर सुबह इसको ना हाथ से ऐसा ऐसा कर देंगे और फिर नीम और ये देखिए मेथी को भी हम भिगो देंगे सब एक साथ भिगोएंगे आज रात को फिर नीम लीव्स उसके साथ डाल के हम उबालेंगे क्योंकि नीम इज एंटी इंफ्लेमेटरी एज वेल एज इसमें वो जो होता है क्या डैंड्रफ वो नहीं होगा मेथी और इसमें डैंड्रफ नहीं होगा अच्छा अभी हम इसको फिर बॉयल करेंगे बॉयल करके स्ट्रेन करेंगे फिर उसको कूल करेंगे और उसमें हम 50% ये होगा 50% एक सेकेंड दो कटोरी ये है इसका पानी उबल के ठंडा करके स्ट्रेन करके फिर दो कटोरी बायोएंजाइम डालेंगे और डाल के उसको हल्का शेक करके उसको हम बॉटल में भर के रख देंगे इसको हम कब तक रख सकते हैं कितने दिन तक रख सकते हैं इसको ना हम फ्रिज में रखते हैं क्योंकि कोई इसमें ये नहीं है ना क्या उसको बोलते हैं प्रिजर्वेटिव नहीं है ना तो हम इसको फ्रिज में रखेंगे हाँ क्योंकि आप एक बार बनाएंगे तो मैं तो एक हफ्ता में एक दिन की दस दिन में एक दिन करती हूँ शैम्पू तो क्योंकि मैं फिंगर पम्पिंग करती हूँ तो हेयर का जरूरत नहीं है बहुत ज्यादा शैम्पूइंग इज नॉट गुड तो आप इसको चार बार यूज कर ले एक महीना फिर उसके बाद आप फिर से बनाइए क्योंकि एक महीना में एक बार बनाने में अच्छा ही लगता है दीज आर नाइस हॉबीज यू नो एंड वेरी इंटरेस्टिंग इन नटशेल मतलब हम इसको एक महीना तक रख सकते हैं फ्रिज में हाँ जी बहुत फ्रेश रहेगा तो आप इसको नीम जो है आप ये देखिए कि आप ये जो रीठा है ये मैंने ऐसा 5-6 है तो आप इसको 6-7 पीस एनफ है आपको एक महीना एक जन कर लिए अगर और लोग है तो आप इसको थोड़ा 3-4 लोग का लिए बनाएंगे तो 10 करीब आप ये डाल दीजिए 10 रीठा आंवला कितना आंवला सूखा पीस आता है ठीक है वो पाउडर मत खरीदिए जो छोटा छोटा टुकड़ा आता है ना उसको बस ये
एक मुट्ठी क्योंकि आपका बाल जो अभी व्हाइट हो जाता है उसका लिए बहुत अच्छा है, फुल ऑफ विटामिन सी एंड जो ग्लॉसीनेस है ना, ये आपको ये जो बोलते हैं इतना कुछ मिलता है उसको ऐसे स्प्रे करता है, ये कुछ नहीं जरूरत है। इफ यू पुट आंवला शिकाकता एंड रिचा, और मेथी जो है, मेथी आपका हेयर ग्रोथ के लिए, आपका स्कैल्प के लिए बहुत अच्छा है। नीम इज अगेन एंटीसेप्टिक, तो नीम रहेगा तो आपका बाल में कोई मैं एक किसी को गिफ्ट किया, उनका इसमें ना ला फूसी होता था। और नीम कितना डलेगा इसमें? मैं ये रेशियो दिखा रही हूँ ना, इतना 6 है, इसमें 3-4 पीस ये है और इतना नीम है ना। अगर इसको क्वांटिटी आप बढ़ाएंगे तो थोड़ा और बढ़ा देंगे। मुझे मेथी थोड़ा और चाहिए था। और जब आप भिगोएंगे ना तो नेक्स्ट दिन जब ऐसा ऐसा करेंगे तो मेथी का जो ले, फिर इसका जो सोमनाथ का ये सी ई डोंट गिव यू दैट शैम्पू का जो लेदर है वो नहीं देगा इतना, पर आप देखेंगे आपका बाल एकदम साफ हो गया। जब ये हमारे दादी नानी सब इसको प्रैक्टिस करा करते थे, बट वी हैव गॉन इनटू अ वेरी कन्वीनियंट लिविंग। हाँ, दैट इज द थिंग, फास्ट एंड हैजार्डस लिविंग, नो, वेरी फास्ट, वी वांट एवरीथिंग क्विक। कि शैम्पू का बॉटल खोलो लगाओ, हार्टबीट ये आप बिलीव नहीं करेंगे। इसको मैं ये ग्लास क्लीनर नहीं करती हूँ, इसको ही यूज करती हूँ, तो बहुत सुंदर है मेरा। तो इसमें थोड़ा सा रीठा पानी लगाती हूँ जब ग्लास क्लीनिंग करती हूँ। तो शैम्पू ये आप बनाइए, ये जो रोज है, इस रोज और जो व्हाइट एक मोती का फूल है उसको लीजिए, उसको लेके इसको थोड़ा सा नींबू का टुकड़ा और गुड़, उसका वही रेशियो होगा। तो आप रीजन अपना जी कि हम इसमें फूल क्यों डालते हैं? किसमें? इसमें एंजाइम्स में? एंजाइम्स में, एंजाइम्स में फूल इसलिए डालते हैं। देखिए आप घर में आपका जो शैम्पू है, आपका जो डिश वॉशर है, हर एक में स्मेल है ना, हमें वो स्मेल अच्छा लगता है। अगर आपको एक साबुन दिया जाता है जिसमें कुछ नहीं है खुशबू, आप उसको खरीदेंगे नहीं। Maybe it is very good. आप नहीं खरीदेंगे क्योंकि हम उस स्मेल को ये करते हैं। एक चीज बहुत और एक इम्पोर्टेंट चीज है, मैं अभी दिखा देती हूँ। ये है न्यूजीलैंड का लैवेंडर। आप ये लैवेंडर, दिस स्मॉल बॉटल इज अराउंड $15 ऐसा है, छोटा सा बॉटल है। पर इसको एक ड्रॉप कभी कभी कोई आने से मैं इसमें किचन में उसमें डाल देती हूँ, और बकेट में भी एक ड्रॉप डाल देती हूँ। एंड इन माय मेनली इन माय बेदिंग वाटर मैं इसको एक ड्रॉप बीच बीच में जब इच्छा कर। ये आपको जब आप बहुत एंक्शस है, ऑफिस में आए, बहुत बड़ा ये है कि आज मीटिंग में जाना है, प्लीज हाँ जी, तो ये हमेशा ही सबके लिए वर्क करती है। तो आपने ये जो पूछा कि फूल क्यों डालते हैं, जैसा आप जानते हैं कि ये गुलाब जो है एंड जो व्हाइट मोती का फूल है वो एंटी स्ट्रेस उसमें प्रॉपर्टी है, गुलाब में स्पेशल ये आपको एंग्जाइटी को दूर कर सकते हैं। तो आप अगर इसको यूज करते हैं अपना बायो एंजाइम में अपना नहाने के लिए, तो आपको एंग्जाइटी से दूर। और जब आप ये फूल को यूज करते हैं, फूल का जो रस होता है, जो नेचुरल फ्रेग्रेंस होता है, दैट आल्सो हेल्प्स यू टू क्लीन, यू नो, दैट आल्सो हेल्प्स यू टू क्लीन द एनवायरनमेंट, द फ्लोर। एंड आप देखिए पंखा चला देते हैं जो हमारे हेल्पर है हम लोग, वो जो एवापोरेट करके एयर में जा रहा है वो भी तो प्योर हो रहा है। तो इसको अपर्णा जी, जब हम इसको, ये हमारा रेडी हो जाता है तो हम इसको स्ट्रेन करते हैं, क्योंकि जो पील्स हैं वो नीचे सेटल हो चुके हैं, उनको मैं ऊपर से डाल लेती हूं। वी डिस्पोज दोस पील्स? ना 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 ना, वो एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने पूछा। उसको हम ऐसा हाथ से ऐसा ऐसा करके ना, उसको ऐसा ऐसा करके सब
बाल्टी में पानी में इसका जो ये है मैं अभी दिखाती हूँ वो सब पौधे में डाल देते हैं रूट्स में। ओके अगर स्ट्रेन नहीं करेंगे तो ये इसका मुंह बंद हो जाएगा ना, तो इसलिए स्ट्रेन करके इसमें वी हैव टू स्ट्रेन इट सिर्फ ये बोतल में भरने के लिए, और उसका नीचे जो रह जाएगा ना उसको रेसिड्यू है बाल्टी में ये करके और पानी थोड़ा से डाल के सब पेड़ का नीचे रख दीजिए। एंड गिव मी फ्यू सेकेंड्स, मैं नींबू उतार के खाती हूँ क्योंकि सांस हो रहा है। फ्रेंड्स इतने देर मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं यू कैन डायरेक्टली आस्क अपर्णा जी। बस हमारा ये सेशन एंड ही होने वाला है, उससे पहले बस ये मैम अपना कंक्लूड कर लें, तो आप अपने क्वेश्चंस यू कैन ऐड, आप पूछ भी सकते हैं जो आपके डाउट्स हैं क्वेश्चंस हैं, सो दैट कि आपकी कोई इंफॉर्मेशन आपको चाहिए यू कैन डायरेक्टली आस्क। अभी एक ही उठा के लाई हूँ बाहर से, ये देखिए मेरा पौधा में ये है गंधराज, इसमें मैं गंधराज का ये छिलका भी डालती हूँ, इसका रस निकाल के, रस का साथ मत डालिए दैट विल बी टू स्ट्रॉन्ग, क्योंकि फर्मेंटेशन के लिए जो जो बैक्टीरिया है वो बहुत ज्यादा, आप रस इसका मिल जाए तो वो मर जाता है, तो आप इसको नींबू का रस निचोड़ लिया और फिर इसको आप छिलका को डाल दिया, ऐसे फ्रूट का भी आप छिलका को डाला, फ्रूट काट के नहीं डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए व्हाट ए गंधराज है, कितना ये आप जानते हैं इसका एक बहुत बड़ा प्रॉपर्टी है ये वाला नींबू का, ये आपका पेट के लिए, आपका इंटेस्टाइन के लिए बहुत अच्छा है, आपका लिवर के लिए बहुत अच्छा है। Another good thing is that when I do for my skin, मैं इसका rind जो है ना इसको ऐसे खिसके, इसको खिसके rind को भी उस bioenzyme में डालूंगी, जैसा ये गुलाब का बनाऊंगी। तो इसमें आपने एक देखा कि lemon grass डाला, so now use your own imagination and there is no end of it। जैसा lemon grass मैं कमरा के लिए डालती हूँ, किचन के लिए डालती हूँ, It repels insects, especially mosquitoes. इसको मैं डालूंगी with गुलाब, क्योंकि ये जो है इसका जो छिलका है, टाइम जो है, विदेश में केक वगैरह में बहुत यूज करते हैं, यहाँ भी अभी करते हैं। Definitely. ये lemon oil is so expensive, तो इससे आपका lemon oil निकल आएगा। आप इसको देख सकते हैं कि आप जब ये करेंगे ना तो लेमन ऑयल विल कम, तो विदाउट एनी मनी स्पेंडिंग मनी यू आर गेटिंग एवरीथिंग, दैट इज द एसेंस ऑफ बायोएंजाइम। थैंक यू, दैट्स वेरी यूजफुल एंड इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन अपर्णा जी। नाउ अभी आपने बताया कि हमने उसको स्ट्रेन कर लिया, बॉटल्स में भर दिया, उसके बाद जो उसमें रेजिड्यू है उसको हमने मिक्स करके अपने प्लांट्स में यूज कर लिया। Now, जो हमारा एंजाइम रेडी हो गया है उस एंजाइम को हमें ग्लास बॉटल्स में ही रखना है या हम प्लास्टिक बॉटल्स में रखना है? प्लास्टिक जो एंजाइम हमारा रेडी हो, प्लास्टिक जो रेडी, और उसको हम बाहर रखेंगे, मतलब कहीं भी रख सकते हैं या फ्रिज में रखना है? वे डू वी नहीं नहीं हाउ डू वी स्टोर इट? बाहर बरामदा में एक कोने में सब लाइन करके मेरा है, आपको मैं फोटो भेजा था ना, तो लाइन करके नहीं है, तो उसको आपको कहीं और क्यों चेंज करेंगे? इसमें तो बन गया, ये इसमें तो बन जाएगा और इसमें पड़ा रहेगा, क्यों क्यों एक्स्ट्रा एफर्ट करना है? जब ये भी छड़ा अपना खुश है तो व्हाई शुड आई बॉदर, तो दैट इज वन थिंग। शैम्पू हो गया आपका, ईस्ट का मैंने बता दिया, एंड 1:3:10, पर ये जो 3 है कभी आपने सिर्फ पाइनएप्पल टॉयलेट का लिए और लेमन एंड ऑरेंज का डाल दिया, ठीक है टॉयलेट। वेरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हियर फॉर टॉयलेट्स, वी हैव टू यूज पाइनएप्पल, लेमन और ऑरेंज, सो दैट कि वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग हो जाए, बिकॉज फॉर टॉयलेट वी नीड अ स्ट्रॉन्गर एंजाइम। मैम अपना जी एक एंटी कॉकरोच लिक्विड यही वाला रहता है या कोई और इसमें स्पेशल है कुछ ऐड करना होता है? व्हाट आर द इंग्रेडिएंट्स बेसिकली? ये
इसमें मेरा भगवान का दया में कुछ है नहीं, और कॉकरोच बाई चांस जिसका है उसका एक मेथड मैं बाद में लिख दूंगी कि दैट इज ऑल्सो नॉन केमिकल, वही एग व्हाइट ये थोड़ा से सब मिला के छोटा छोटा बॉल बनाते हैं एंड बेकिंग सोडा, वो मैं बाद में लिख दूंगी. और मैं डिफरेंट थिंग, बट हम एंजाइम्स को कैसे यूज कर सकते हैं? एंजाइम को आपको बोला कि अभी आपका सामने ये सारा बॉटल्स है, मेन जो है आपका प्लांट्स में हम लोग क्या करते हैं, जो वो ला के देता है माली, वो ज्यादातर केमिकल्स होता है, छोटा छोटा व्हाइट ग्रैन्यूल्स आपने देखा, ये सब केमिकल्स है. तो ये केमिकल्स मैं वही कह रहा हूँ, जब धो के हमारा घर से निकाल के जा रहा है नदी में, इसमें हमारे नदी का जमुना का क्या हाल है देखिए, बिकॉज वी आर वॉशिंग, वी आर थ्रोइंग all the dirt to our rivers, to our water bodies. तो एक चीज मैं सबको रिक्वेस्ट करूंगी, बायोएंजाइम घर में बनाए, और ये जब हमारा घर में यूज होने का बाद जब नाली से जा रहा है, it will the remnants of it, that residue will also be very helpful for our rivers, for our water bodies. क्योंकि ये जो बैक्टीरिया इसमें बचा होगा, गुड बैक्टीरिया, that will kill, you know, all this bad bacteria. It will further help. Next, you can use for your tank. Over a tank में आप साल में दो बार, मतलब एक जैसा एक concentrated एक बोतल, अभी वो रेशियो आप ये कर लेंगे, टैंक का लिए इतना नहीं चाहिए जो प्लांट और इसमें चाहिए, इतना नहीं चाहिए आप, मतलब एक बोतल को एक टैंक में एक बोतल को डाल दीजिए, पर छान के, उसमें फ्लावर वगैरह कुछ नहीं होना चाहिए. ऐसा देखिए, क्लियर देखते हैं ये. और किचन, जो एक चीज मैं बता देती हूँ मैं क्या करती हूँ, ये जो किचन का डिश वॉशिंग है ना, इस डिश वॉशिंग में आई बॉयल दिस, बॉयल ब्रीठा, और उसके साथ बायोएंजाइम, ब्रीठा और बायोएंजाइम मिला के डिश वॉशिंग करती हूँ. क्या होता है, अगर आपका ये जो भी ये वॉशिंग लिक्विड वगैरह, इसका रेसिड्यू इज नॉट गुड, जिसका लिए आप सुन रहे हैं कि कैंसर इतना ज्यादा बढ़ गया है बिकॉज ऑफ द केमिकल्स, बिकॉज ऑफ आवर, सो वी हैव टू टेक केयर ऑफ मदर अर्थ. एंड वन थिंग, आप जो देंगे वो आपको वापस आता है, मदर लाइफ लाइफ कम्स इन अ फुल सर्कल, दैट इज फॉर श्योर. जी, जो आप दे रहे हैं वो आज मुझे आप लोग नहीं जानते हैं, आई एम सो थैंकफुल टू यू, क्योंकि हो सकता है आई हैव मेड सम चेंजेस इन पीपल्स थॉट्स, सम पीपल्स थॉट्स एंड देयर लाइव्स, बिकॉज वी कैन रियली सेव अर्थ बाय adopting all these natural things. Panaji, that is the only thought process which we carry. Actually, देखिए हम सब novice हैं इस concept में, sustainable living, go green, whatever. तो हमारा एक दूसरे से जुड़ना या अपने experiences share करना, the concept is based on this कि अगर हम कर सकते हैं तो कोई भी कर सकता है. Experts अपनी बातें बताते हैं, हम सुन के रख लेते हैं, लेकिन जब आप और हम जैसे लोग कुछ अपने experiences, अपनी practices share करते हैं तो हम सब relate कर पाते हैं. आपने बताया, अब हम मे बी वो कहीं ना कहीं किसी को इम्पैक्ट करे, दैट इज द होल आइडिया विच एकता जी हैज वेरी वेल कंसीव्ड. एंड आई रियली विश कि हमारा ये कॉन्सेप्ट बहुत आगे तक जाए. आई वुड लाइक टू इन्वाइट द पार्टिसिपेंट्स, इफ अगर उनके कोई क्वेरीज हैं तो दे कैन डायरेक्टली आस्क यू, एंड फिर विल मूव टूवर्ड्स द एंड ऑफ द सेशन. यस, एनी क्वेश्चन, यू आर वेलकम. एनी क्वेरीज? I'll just go through anything. I think we have covered everything, and in case any queries come up. Yes. I just. Hello.
Hello. Can you hear me? Yes, yes. Okay, first of all, thank you, Aparna ji. आपने बहुत अच्छे से सारी चीजें बताई और मैं बस अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करना चाह रही थी. हम लोग भी पिछले 3-4 साल से लगातार बायो एंजाइम बना रहे हैं, तो इट इज डेफिनेटली अ वेरी वेरी गुड नेचुरल क्लेंजर. और हम लोग भी कई सारे मैरीगोल्ड, गेंदा के फूल, नीम, एलोवेरा और इससे बनाते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है. जैसे अपर्णा जी ने भी कहा कि बहुत अच्छी एक्टिविटी तो होती होती है, आपको बहुत सारी खुशी के साथ साथ एक संतुष्टि की फीलिंग देके जाती है. तो आई वुड जस्ट लाइक टू शेयर कि हाँ, सभी लोग इसको ट्राई जरूर करें और ये काफी मतलब इफेक्टिव होता है, बस थोड़ी सी कोशिश करने की जरूरत है. सो आई एम अनुराधा फ्रॉम पृथ्वी इनोवेशंस. थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग. थैंक्स अनुराधा जी, अपने एक्सपीरियंस देने के लिए, पुटिंग योर टू सेंस इनटू दिस ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल मैसेज. आई वुड लाइक टू वेलकम एकता जी फ्रॉम परिजय जीनस, सो दैट शी कैन आल्सो गिव अ वोट ऑफ थैंक्स टू अपर्णा जी एंड डेफिनेटली कम फॉरवर्ड एंड शो हर मोटिव बिहाइंड दिस परिजय जीनस. थैंक यू पारुल. Thanks for inviting me. So Aparna ji, I think this session is only it's going well only because of you. Thanks for sharing the beautiful experience with us, beautiful tips and the useful tips and the how basically the sustainability is when we are taking the responsibility for the environment. We are not taking from the our nature. We are giving back to the nature. So this is the right now we all are exploiting our natural resources. हम लोगों ने इतनी ज्यादा डिमांड बना ली है कि हमारे रिसोर्सेज के ऊपर हम अपनी धरती माँ को एक जैसे कहते हैं ना एक्सप्लॉयट करना, हम उसको टॉर्चर कर रहे हैं. सो हमें सोचना होगा, रुकना होगा कि हम कैसे जो हम ले रहे हैं, जो हम वहां से ले रहे हैं, ऑप्शंस जो हैं वो सही मायने में जी पाए, जिंदगी जी पाए. ठीक है, सांस लेना जिंदगी नहीं है जी, जिंदगी है उसको खुलकर जीना. सो वो तभी हो पाएगा अगर हम अपने एनवायरनमेंट को अपनी नेचर के साथ जिएंगे. सो अभी हम लोग इतने केसेस देख रहे हैं. इनफैक्ट मैं आज शेयर करना चाहूंगी कि हम भी अपनी दौड़ भाग की जिंदगी में ये सब कुछ भूल चुके थे. हम लोग भी आज से मैं बताऊ 93 से पहले तक हमने भी कभी सोप्स, शैम्पूस ये सब यूज नहीं किया था. लेकिन जैसे जैसे रिसोर्सेज बढ़ते गए, मार्केट में अवेलेबिलिटीज आती गई, ठीक है, हम लोग अपनी लाइफ में एक जैसे कहते हैं ना दौड़, जिंदगी की दौड़, कि हमें ये भी चाहिए, हमें ये भी चाहिए, उस दौड़ में शामिल होकर हम ये भूल ही गए कि हम अपनी धरती माँ को कितना टॉर्चर कर रहे हैं. अब धीरे धीरे जैसे जैसे वो समझ आ रही, हमें समझ नहीं आ रही है, हमें कुदरत समझा रही है, क्योंकि कुदरत जो है वो सुप्रीम पावर है. और वो जो सुप्रीम पावर अब हमें ये लेसन दे रही है कि भाई बस अभी हमें रुकना होगा, बस अब और नहीं, आपको वापस नेचुरल सिस्टम्स पर आना होगा. अगर नहीं आएंगे तो बहुत देर हो जाएगी हमारी जो आने वाली पीढ़ियां हैं, ठीक है, उसके लिए. हम अपना घर तो बहुत अच्छे से सजा रहे हैं, लेकिन उस घर में हवा, पानी, खाना जो आएगा ना वो बाहर से ही आएगा. तो हमारी जिम्मेदारी सिर्फ हमारे घर को सजाना नहीं है, ये पूरी धरती हमारा घर है. किसी यस, तो इस घर को पूरे के पूरे घर को सजाना ही हमारी जिम्मेदारी है. और तभी लिविंग जो है वो क्यों आया, ये वर्ड इसलिए आया क्योंकि हमने ऑलरेडी हम अब जीना भूल गए हैं. हम लोग सिर्फ एक दौड़ में शामिल हैं. तो अपर्णा जी, थैंक यू सो मच. हम जुड़े रहेंगे. हम लोग आई वुड लाइक टू शेयर कि हम लोग अभी 14 अगस्त, जैसे अगर आज हम बात करें कि 1947 में हम से पहले हमारी लड़ाई थी ब्रिटिश रूल के लिए, ठीक है, और आज की डेट में हमारी लड़ाई किससे है, जिंदा रहने के लिए, खुली हवा में सांस लेने के लिए, फ्रेश वाटर पीने के लिए. आज हम नदी पानी नहीं पी सकते. आज हम एक बहते हुए झरने का पानी 20-30 साल पहले हम लोग खुल के पीते थे. ऐसा क्यों है? तो आज हमें आजादी चाहिए इस मायने में. सो आप 14 अगस्त को हम स्पेशल इवेंट कर रहे हैं जो हमारा 2 बजे से स्टार्ट होगा, जिसमें हमारे पास अलग अलग आर्मी प्रोफेशनल्स होंगे, स्पोर्ट्स होंगे, ठीक है, एनवायरमेंटलिस्ट रहेंगे, फाइनेंशियल फ्रीडम. सो ज्वाइन अस फॉर दैट इवेंट. एंड
और हम लोग एक एक अपने आप प्रॉमिस करें हमारे एनवायरमेंट, हमारी नेचर, हमारी धरती माँ से कि इस बार हम अपनी आजादी को किस तरह से मनाना चाह रहे हैं, सिर्फ उस एक दिन के लिए नहीं मनाना, हमने हमेशा के लिए मनाना है उस आजादी को, और वो आजादी तभी आएगी जी। तो आप सब वी आर शेयर, हमने लिंक शेयर किया है चैट बॉक्स में, मेरी रिक्वेस्ट है आप सब रजिस्टर कीजिए ताकि हम आपको उस इन्विटेशन भेज पाए और हम सब मिलकर एक नए तरीके की आजादी के लिए कदम उठाएं। तो जुड़े रहिए हर शनिवार और हर वीरवार, हम ऐसे ही छोटे छोटे एपिसोड्स लेकर आते हैं अलग अलग तरह के, तो आप रजिस्टर कीजिए, हमारे अपने कॉन्टेक्ट आंसर शेयर कीजिए, हम लोग रेगुलर आपके साथ अपने इवेंट्स की इंफॉर्मेशन जो है वो शेयर करते रहेंगे। आप सबका सहयोग ही इस इवेंट्स को, ये सब इवेंट्स नहीं है, दिस इज नॉट जस्ट नॉलेज शेयरिंग, दिस इज बिल्डिंग अ कम्युनिटी, एक ऐसी कम्युनिटी लाइक माइंडेड लोग, एक से दो, दो से चार जी, दो से चार, चार से आठ, और आने वाले टाइम में हम ये प्राउड से कह सकें कि हम अपनी आने वाली जनरेशन के लिए कुछ अच्छा विरासत, कुछ अच्छी विरासत, सिर्फ बैंक बैलेंस नहीं देके जा रहे हैं, उनको एक सही मायने में आजादी देकर जा रहे हैं जहां वो खुली हवा में सांस ले सकते हैं। सो बहुत ज्यादा ना बोलते हुए थैंक यू सो मच, एंड आई थिंक somebody has raised the hand, सो मैं किसी ने somebody raised the hand to speak, हेलो सीमा जी, किसी कोई कुछ कहना चाह रहे हैं या पूछना चाह रहे हैं, सो प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ एंड से समथिंग। हेलो, सो नेक्स्ट एपिसोड हम अपर्णा जी के साथ करेंगे थर्सडे 6 o'clock, उसमें हम सीखेंगे कि कैसे हम अपने घर के जो वेस्ट मटेरियल है उसको हम कैसे कंपोस्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। So, एकता जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने अपने कुछ वर्ड्स देकर इस सेशन को कंक्लूड करने की तरफ लेके चले। मेरी एक रिक्वेस्ट है हमारे सारे पार्टिसिपेंट्स से भी, सारे व्यूअर्स से, कि आप भी ऐसे कोई भी प्रैक्टिस करते हो जो सस्टेनेबल लिविंग का पार्ट हो, जो सही मायने में सस्टेनेबल लिविंग में क्वालिफाई करता हो, आप प्लीज हमारे साथ शेयर कीजिए, आप भी स्पीकर बनिए, सो दैट कि अपनी नॉलेज जो आप प्रैक्टिस करते हैं वो हम तक भी पहुंचे, हम उसको फॉरवर्ड ले जा सकें और हम अपनी लाइफ में भी इनकल्केट कर सकें, दैट वुड हेल्प एवरीवन। एंड आई थिंक इसी तरह से ये कम्युनिटी बढ़ती चली जाएगी, और शायद जैसे एकता जी ने कहा कि हम अपने बच्चों को, आगे आने वाली पीढ़ियों को एक विरासत देके जाएंगे, केमिकल फ्री विरासत देके जाएंगे। तो आई थिंक वी शुड कंक्लूड हियर। Padul, I just want to say one thing, that last year, I did on 15th August a painting competition, and wall painting in the park, you know, and that was on animals, because last year one one elephant was killed, and that was the subject key. And this 15th August, I'm again holding with all the young people and everybody one competition that is in our park, and that is on environment. I'll send the photographs. Definitely, Aparna ji. Okay? We will look forward. And I'll send the photographs. Yeah. Thank you. And thanks, namaste. Thank you. Bahut badhiya, bahut badhiya. Thank you. Thanks a lot. Thanks a lot to all the participants for a patient hearing, and thanks a lot Ekta ji for hosting, for organizing such beautiful thing. Thanks a lot everyone. Thank you everyone. Jai Hind. Jai Hind. Jai Hind. It was wonderful experience. Thanks.